क्या उस गली में कहीं तेरा जाना हुआ, जहाँ से जमाने को गुजरे जमाना हुआ। मेरा समय तो वहीं पे है ठहरा हुआ। मैं कैसे बताऊं मेरे साथ क्या क्या हुआ। खामोशियाँ एक साज है, कभी सुनने तो आओ, कभी छू कर तुम्हें खिल जाएंगी। घर इनको बुलाओ कभी। बेकरार है बात करने को, कहने दो इनको जरा। खामोशियाँ तेरी मेरी, खामोशियाँ खामोशियाँ लिपटी हुई खामोशियाँ।